हेलो दोस्तों, वेलकम टू फेमस एकेडमी। गुरप्रीत सिंह ने जीती नेशनल ओपन रेस वॉकिंग टूर्नामेंट। गुरप्रीत सिंह ने नेशनल ओपन रेस वॉकिंग टूर्नामेंट में 50 किलोमीटर कैटेगरी में रेस वॉकिंग 3 घंटे 59 मिनट और 42 सेकंड में पूरी करके गोल्ड मेडल जीता है। हरियाणा के संदीप राहुल ने 20 किलोमीटर में स्वर्ण पदक जीता, जबकि महिला कैटेगरी में प्रियंका ने 20 किलोमीटर में स्वर्ण पदक जीता है। इसके अलावा ओलंपियन मनीष रावत ने 35 किलोमीटर रेस वॉकिंग में गोल्ड मेडल जीता है। ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।